एक ऐसी ट्रेन जो सिर्फ रात 3 बजे दिखाई देती है। मुंबई के एक पुराने स्टेशन पर लोग कहते थे, अगर कोई रात 3 बजे अकेला खड़ा हो तो एक पुरानी ट्रेन अचानक प्लेटफॉर्म पर आती है, लेकिन उस ट्रेन में कोई इंसान नहीं होता। एक रात आदित्य ने ये अफवाह टेस्ट करने का फैसला किया। 3 बजते ही स्टेशन की सारी लाइट्स बंद हो गईं और तभी धीरे से एक ट्रेन बाहर आई। ट्रेन के अंदर बैठे लोग बिल्कुल शांत थे, उनके चेहरे सफेद थे और सबकी आंखें आदित्य को घूर रही थीं। फिर स्पीकर पर आवाज आई, अगला यात्री आदित्य। अगली सुबह स्टेशन पर आदित्य का फोन मिला, लेकिन सीसीटीवी में उस रात वहां कोई ट्रेन आई ही नहीं थी। अगर तुम उस स्टेशन पर होते तो क्या उस ट्रेन में चढ़ते?